अभी आप इसमें देख सकते हैं मैंने नॉर्मल वॉश के बाद अभी मैंने इस प्रोग्राम में ये फजी सेलेक्ट करके ये बटन प्रेस किया तो मेरा ये कपड़े वॉश होने स्टार्ट हो गए हैं। इसमें 3 ऑपरेशन होंगे, पहले ये वॉश करेगा, फिर ये रिंस करेगा और लास्ट में ये स्पिन करेगा। और अभी वाटर लेवल इसने 5 सेलेक्ट किया बिकॉज पहले मेरा पानी था तो वो वाला टाइम स्किप हो गया है, तो अभी रिमेनिंग 40 मिनट्स लगेंगे इसमें। और देखिए कपड़े अच्छे से वॉश हो